विंटर मतलब बीमारियों का सीज़न। दिसंबर आ चुका है और दिसंबर अपने साथ काफ़ी बीमारियाँ लाता है और काफ़ी कॉमन बीमारी है सर्दी, खांसी, थ्रोट इरिटेशन। तो काफ़ी लोगों को ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी भी होती है, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथी में ऑल टाइप्स ऑफ कॉफ के लिए मेडिसिन अवेलेबल है, जो ड्राई कॉफ को कुछ ही डोजेस में बिल्कुल गायब कर देगा। इनमें से 3 मेडिसिन का नाम है ब्रायोनिया, स्पॉन्जिया और ड्रोसेरा। ये मेडिसिन खांसी और सर्दी के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, जो बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के आपको राहत देती है। अगर आपको ड्राई कॉफ से परेशानी है तो आप खुद से कंसल्ट मत करिए, आप हमें बोलिए, हम आपको राइट गाइडेंस देंगे। और अधिक जानकारी के लिए मुझे DM करिए। थैंक यू।